देखो गाइस, छोटे से जान में कितना खूबसूरती दिख रहा है और कितना अच्छा प्रकृति का नज़ारा है। आप लोग देख सकते हो कितना खूबसूरत दिख रहा है। छोटे छोटे फूलों का पंखुड़ियाँ है, लेकिन काफ़ी बेहतर दिख रहा है और काफ़ी अच्छा दिख रहा है और काफ़ी इसका ग्लेजिंग उभर कर दिख रहा है। पीले कलर का पत्तियाँ कितना खूबसूरत दिख रहा है, आप लोग देख सकते हो। और आप लोग देखिए और बताइए कैसा आप लोग को लगा। काफ़ी अच्छा